महिला बस भेड़ को बचाना चाहती थी, लेकिन फंसा दी गई। उसे पिंजरे पर कसकर जकड़ लिया गया। उसके बाद अगला यंत्र चालू हो गया, जिससे खतरनाक लोहे की कीलें कभी भी उसकी जान ले सकती थीं। महिला की चिल्लाहट ने डिब्बे के अंदर के पहरेदारों को सतर्क कर दिया और वे अजीब हरकत करते हुए उसकी ओर बढ़ने लगे। महिला अपने को छोड़ने की गुहार लगा रही थी, लेकिन उन्हें 10 दिनों से कोई काम नहीं मिला था और उनका पेट भूख से बेहाल हो गया था। इसलिए वे सामने आई लजीज खाने की पेशकश को नहीं छोड़ने वाले थे। उनमें से एक खरगोश ने अपने हाथ में मौजूद रिमोट पर दबाया और ऊपर की ड्रिल काफी नीचे तक उतर गई। महिला अत्यधिक घबरा गई, लेकिन उसे सुरक्षा देने वाले लोग थे, जिससे सब कुछ ठीक रहा। जब उसे लगा कि उसकी जिंदगी यहीं खत्म हो जाएगी, तब छोटा काला वहाँ पहुंचा। वह अपने पुश्तैनी लोहे की छड़ी के साथ आया और उसने खरगोश से मुकाबला शुरू कर दिया। अपनी शरीर के आकार की वजह से उसने उन्हें जल्दी ही हरा दिया। जब छोटा काला महिला को बचाने के लिए आगे बढ़ा, तो खरगोश ने पीठ पीछे से हमला कर दिया, लेकिन महिला ने बहादुरी दिखाई और खरगोश की गर्दन पकड़कर उसे ड्रिल के नीचे खींच लिया। इसके बाद छोटा काला ने रिमोट उठाया और बटन दबाकर उसे पश्चिमोत्तर भेज दिया।